क्या सच में हिचकी किसी के याद करने पर आती है? असलियत सुनोगे तो कहोगे ओह भाई ये क्या चक्कर है। तो सुनो, आपके शरीर में एक छुपा हुआ डीजे है, डायाफ्राम। ये डीजे आपकी हर सांस का बीट कंट्रोल करता है। लेकिन जब आप बूफे में सब खा जाओ वाला मिशन चालू करते हो या जल्दी जल्दी खाना ठूंसते हो तो पेट फूल जाता है और डायाफ्राम बेचारा फंसा देता है। अब डायाफ्राम कहता है भाई सांस लेने दो, और वही उसकी हिचकी वाली बीट बन जाती है। तो हिचकी का असली मतलब है आपका पेट कह रहा है अब और नहीं अब। जब अगली बार हिचकी आए तो याद करना किसी ने याद नहीं किया, ये पेट का अलार्म है। अगर ये बात पसंद आई तो जल्दी से लाइक करो, सब्सक्राइब करो वी शो फैक्ट्स को, वरना डायाफ्राम फिर गुस्सा करेगा।